So the next program which we will do is this is a very easy program. First you will tell me the logic, then I will do the program. Okay. Okay. Fine. So suppose the size of my array is 5 and I am inputting the digits as 1, 2, 3, 2, 5. Okay. It may happen. So size of my array is 5 and I am inputting the digits as 1, 2, 3, 2, 5. So there is a duplicate numbers which are found at location. Suppose I do not want to print it as location 0. I want to print it as first location. First, second, third, fourth. Okay, fine. Let it be index locations only. So 0, 1, 2, 3, 4. These are the index locations. So duplicate elements or numbers are present at location 1 and location 3. Right? So this it should return. So if I want to do, can anyone say what is the basic logic? What can logic can you have? One by one, you are inputting numbers. You have inputted a few numbers. And you want to check whether, suppose I'm starting from here, whether all the numbers are different or equal. And if at any stage you get an equal number, then you can say that, yes, it's a duplicate number. So what can be the logic? Think and say. Take your time. What can be the logic? If we will use if condition. Yeah, I will give a if condition. I'm just asking thoda matlab logic kya hai, if kya karenge. If condition do loop chalayenge aur jaise ki I aur j do loop chalayenge aur ek mein matlab ki j inner loop hoga uske andar एक एलिमेंट की मतलब जीरो पोजीशन वाले को सारे से चेक करेंगे, फिर वन पोजीशन को सारे से चेक करेंगे, मैच करेगा तो रिटर्न होगा. अच्छा, हाँ, कहीं तक 90% यू हैव सेन राइट. एकदम. हम लोग दो लूप लेंगे, आई एंड जे, और जे मेरा जाएगा इनर लूप में. हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग देखो एक आई से चुन रहा है और आई प्लस वन मतलब जे तुम्हारा स्टार्ट होगा आई प्लस वन से. अगर ये मेरा आई है तो हम लोग तो नेक्स्ट वाले लोकेशन के साथ मैचिंग करके देख पाएंगे टैली करके कि वेदर वी आर गेटिंग द नंबर इक्वल और नॉट. सो माय जे शुड स्टार्ट फ्रॉम, इफ माय आई स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो, माय जे शुड ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम आई प्लस वन. Right, this thing is clear. Both of the loop will run for lesser than n. This thing is also clear. Both of the loop will have increment as I plus plus and j plus plus. Okay, but for the value of I equal to 0, the element which I have is 1. This is the element which I have, 1. So I will check 1. Whether it is matching with this location 2, or whether it is matching with this location 3, or whether it is matching with this location, or whether it is matching with this location. No matches. Ek ke baad ek yahan se mera j increment hota rahega. Fir se hum next wale I ke liye aaye.
Now my next element, that is in my I location one, the element which I have is 2. So I will compare 2, right? 2, 3 के लिए compare करेंगे, 2 के लिए compare करेंगे, 5 के लिए compare करेंगे. Next हम लोग I 2 में जाएंगे, 3 आएंगे. तो ये मेरा inner और outer loop कैसे चलेगा इसका logic है. हम हर एक element को serially उठा रहे हैं और वो एलिमेंट के बाद जितना भी एलिमेंट है सारे के साथ उसको चेकिंग कर रहे हैं. दिस वाज इज द इजीएस्ट वे, आउटर लूप इनर लूप. नेक्स्ट आई विल डू व्हाट इनसाइड द इनर लूप, व्हाट लॉजिक एम आई गेटिंग. कहीं भी अगर मेरा सपोज मेरा एरे ऑफ आई में तो एक एक टाइम में एक एक वैल्यू आ रहा है. पहला स्टेप के लिए एरे ऑफ आई में वैल्यू आया 1, नेक्स्ट स्टेप के लिए एरे ऑफ आई में वैल्यू आया 2. सो कहीं भी अगर मेरा एरे ऑफ आई में मतलब आई में कौन सा एलिमेंट है वो अगर मेरा जे में कोई सा एलिमेंट के साथ भी मैचिंग हो जा रहा है एंड Your I is not equal to your J. मतलब तुम इस केस में देखो. For your iteration I equal to 1, ठीक है? तुम्हारा array of I में क्या है? 2. Fine. You are checking. J plus 1 में है 3. No. J plus next location में है 2. Yes. मेरा एक fine आ रहा है equal. तो मेरा ये लोकेशन का वैल्यू है 1 आई, ये लोकेशन का वैल्यू है 3 जे. माय आई एंड जे आर नॉट इक्वल, आर 1 इज नॉट इक्वल टू 3. दिस मींस बोथ आर एट डिफरेंट लोकेशंस बट द आइटम वैल्यू इज सेम. हियर इट इज एरे ऑफ आई में 2, एरे ऑफ जे में 2, बट द लोकेशंस आर डिफरेंट. One it has index 1, another at index 3. So if this is the case, together, both the cases should qualify together. That is, I have got 2 elements with a matching, but the locations are also different. If anytime I get a location I equal to I, then it means what? यही location का element है, कोई अलग location नहीं है. तो वो कैसे duplicate होगा? डुप्लीकेट होगा जब मेरा आई और जे अलग लोकेशंस होगा पर मेरा आइटम वैल्यू सेम है. इफ बोथ दिस कंडीशंस आर ट्रू एट द सेम टाइम सो आई हैव यूज्ड द एंड ऑपरेटर. एंड मींस ओनली इफ बोथ आर ट्रू द आंसर विल बी ट्रू. देन आई विल से दैट यस आई हैव फाउंड डुप्लीकेट एलिमेंट्स एंड आई विल प्रिंट दैट द डुप्लीकेट एलिमेंट्स आर एट लोकेशन आई एंड लोकेशन जे. So this is the logic behind it. The person who said, I do not know the name of the girl. I didn't look at the participant list. So she said the right thing. This is the concept. But how to implement this concept? Very easy. Concept thoda samajh mein aaya hai to? Aisa ek sorting. Yes, ma'am. हाँ, तुम लोग फर्स्ट जब सॉर्टिंग सीखे थे आई थिंक आई स्टार्टेड विद सिलेक्शन बबल सॉर्ट है ना. तो सॉर्टिंग का ये लॉजिक होता है. हर एक एलिमेंट को हम हर एक एलिमेंट के साथ साथ चेकिंग करते करते जा रहे थे. एक सॉर्टिंग में मेरा ये कॉन्सेप्ट था, सेम कॉन्सेप्ट. सो नाउ लेट अस स्विच टू द प्रोग्रामिंग पार्ट. फाइन, enter the size of the array. Suppose I'm taking it as n, then I will take the array. So there will be a for loop for I equal to 0, I less than n, I plus plus. हम लोग थोड़ा अच्छे दिखा के करते हैं तो थोड़ा इजी होगा, मतलब देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा. सो
हम लोग अभी नंबर लेंगे एक से। तुम लोग डायरेक्ट स्कैनफ लिख सकते हो, हम एक लाइन लिखे ताकि जब रन टाइम में हम लोगों का ना ये मोटो रहता है, व्हेनेवर वी डू प्रोग्राम्स ड्यूरिंग द रन टाइम इट शुड बी एज मच एज अंडरस्टैंडेबल टू द जनरल मास। दिस इज द वे व्हेन यू विल बी वर्किंग इन कंपनीज, इट शुड बी एज मच एज अंडरस्टैंडेबल। It should be as much as understandable to the client, right? So that is the reason we try to give more, make it more nice to see. Fine. Fine. इसके भीतर हम एक आउटर लूप चलाएंगे आई उसके भीतर हम एक इनर लूप चलाएंगे जे जो हमेशा मेरा आई प्लस वन से स्टार्ट होगा इसके भीतर हम लोग कुछ लॉजिक करेंगे लॉजिक क्या करेंगे हम देखेंगे इफ एरे ऑफ आई में तुम्हारा जो है वो अगर मैच हो रहा है एनी टाइम विद जेथ लोकेशन में जो वैल्यू है उससे एंड ऑल्सो तुम्हारा आई और जे समान नहीं है मतलब तुम्हें डुप्लीकेट एलिमेंट मिल गया सो आई विल सेट द फ्लैग टू बी वन एंड आई विल जस्ट प्रिंट दैट डुप्लीकेट नंबर्स percentage d and d और i और j में जो value है वही मेरा locations है हम लोग तो वही ले रहे हैं fine this loop has ended with if this loop has ended with for this loop has ended with this for So, ऐसा भी हो सकता है कि मेरा लूप चले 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 बट आई डिड नॉट गेट एनी डुप्लीकेट दैट मीन्स इफ माई फ्लैग इज इक्वल टू जीरो सो आई डिड नॉट गेट एनी डुप्लीकेट एलिमेंट्स सो आई विल जस्ट से नो डुप्लीकेट्स So I hope this is the program. Now I have declared a lot of things. I have initialized a lot of things. I should declare it. Suppose I am declaring the array. Then I will declare I, I will declare J, I will declare N, and I will declare the flag and initialize it to zero so that no garbage value is found. Okay. Let us run the program. Okay. Suppose the number of elements is 5. Array 0 में हम एकदम सिंपल से रखते हैं array 0 में 1 डाल रहे उसके बाद 2, 3, 2, 5. Duplicate numbers are found at location 1 and 3. Clear? Right answer it has given me. And suppose I'm not giving any duplicates. Sorry. No duplicates found. है ना? तो ये जो array zero में हम लोग location zero में one डाल रहे हैं, location one में दो डाल रहे हैं, दो पे तीन डाल रहे हैं, ऐसे जो दिखा रहा है सुंदर लग रहा है ना रन टाइम में जब आउटपुट मिलेगा इसके लिए हम ये लूप लगाए
ये बिना लगाते हुए भी तुम्हारा ये चलेगा, एक के बाद एक तुम एंट्री डालते जाओ, पर जो दिखेगा उसको समझ में नहीं आ रहा है क्या ही डाल रहे, इसके लिए वी ऑलवेज ट्राई टू रिप्रेजेंट इट मोर ब्यूटिफुली व्हेनेवर वी राइट प्रोग्राम्स. ओके, सो दिस वाज द प्रोग्राम दैट टू वेदर टू फाइंड दैट वेदर द एरे कंटेंट्स आर डुप्लीकेट एलिमेंट आर नॉट. आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड इट. अच्छा, एक चीज हम बता रहे हैं, अगर तुम लोग ध्यान से अगर मेरा लेक्चर्स फॉलो किए हो, तुम देखना हम मॉड्यूल वन कंप्लीट किए हैं. मॉड्यूल वन में आप लोगों का था इंट्रोडक्शन टू डेटा स्ट्रक्चर, देन आपका था वो असिम्प्टोटिक नोटेशंस वाला, देन आपका था सर्चिंग, देन था सॉर्टिंग. फाइन, मॉड्यूल थ्री में आपका था ग्राफ which is completed, na? Module 3 में था या किसमें था? I think module 3 में ही था ना, ना 4 में था graph which is completed. Module 5 में था hashing which we are doing. Parallelly we are also doing that in the theory classes. अब आप देखोगे module 1 में there is one portion of arrays, right? 1D array, 2D array, array का एक portion है. यही array का portion since array and your module 2 which consists of stack, queue, linked list, these all sections na, these are basically 100% programming sections. Okay, so whatever logic are needed in between, I am telling or representing those to whiteboard, but basically these chapters are based on programs. So array, stack, queue, linked list, these chapters we will be covering in the practical classes. Okay, we will be doing program, understanding it, and that's it. And rest chapters we will be covering it in theory classes. And first when the theory classes will be finished, it will be finished because hashing is the last chapter, then we will be merging on, we will be finishing the syllabus. So we will be doing in theory classes also, practical classes also. So I have tried to bifurcate the two. Array, stack, queue, linked list, I will be bifurcating and focusing these on practical classes more. And trees, graph, hashing, introduction, these I will be focusing more on theoretical part. So this is the distinction. Fine. So let us do the next program that... you have an array, you want to insert a number but at a given location. So write a program to insert a number okay. Fine. So, anyone, I'm giving you time. So, I'm giving you 5 minutes time. Anyone, what is the logic which we will be doing? Suppose I have 5 elements, 1, 2, 3, 4, 5. And suppose I at position 0. Okay, let me just draw this. Suppose I have 5 elements and the elements are 1, 2, 3, 4, 5. So this is 0. These are the index location. Okay. So at position 3, right? At position 3, I want to insert the element 0. Okay. So my array will now look like 1, 2, 3, 0, 4, and 5. Right? This way my arrow will look. So at location 3, third location, my index location 3, I have inserted the 0 element. So for insertion an element in an array, what is the logic we have learned? The logic is, suppose I have an array. Ma'am. Bolo. मैम ये इंसर्शन के बाद एक डिजिट नीचे हो जाएगा अपने कि 4 बढ़ जाएगा, 5 बढ़ जाएगा, वही हम बोल रहे हैं.
हम लोग इंसर्शन में क्या लॉजिक सीखे थे, हम लोग इंसर्शन में लॉजिक सीखे थे, सपोज आई हैव थ्री एलिमेंट्स, इफ आई वॉन्ट टू इंसर्ट समथिंग हियर, फर्स्ट आई विल हैव टू टेक दिस एलिमेंट हियर, दिस एलिमेंट हियर, देन दिस स्पेस विल बी फ्री वेयर आई विल इंसर्ट माई एलिमेंट. दिस इज द लॉजिक वी हैव लर्न्ड. क्योंकि इंसर्ट करेंगे थोड़ी ना है कि पुराना, मतलब इंसर्ट तो कर रहे हैं पर उस लोकेशन में जो एलिमेंट है उसको वेस्ट तो नहीं करना है, उसको भी तो रखना है. वी आर जस्ट इंसर्टिंग समथिंग, वी आर नॉट डिलीटिंग द अदर एलिमेंट्स. सो सपोज दिस इज द थिंग आई हैव, ओके, सपोज आई वॉन्ट टू इंसर्ट हियर, वट विल आई डू, आई विल शिफ्ट 6 टू हियर, देन I will shift 5 to here. Then I will shift 4 to here. Then I will shift 3 to here. And then when this location is free, I will insert my element. This is the logic. ठीक है? अब यही logic अगर use करना है तो हम लोग क्या करेंगे, है ना. सो द इनिशियल प्रोग्राम, जस्ट लेट मी राइट इट. सो एंटर द नंबर ऑफ द साइज ऑफ द एंटर द नंबर ऑफ एलिमेंट्स, राइट. पूरा साइज तो लेना नहीं है. सो एंटर द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन द एरे. Suppose it is n, so एक for loop लगाएंगे. For loop में हम लोग सारा elements को ले रहे हैं. Fine. Now it should ask me that what is the element which you want to insert and at which location. So suppose I am using a printf statement where enter the number to be inserted. Suppose. फाइन, ये नंबर को तो लेना भी पड़ेगा, कौन सा नंबर है जो हम लोग इंसर्ट करना चाह रहे हैं. सो सपोज द नंबर इज नम. फाइन, देन आई विल हैव टू ऑल्सो सी दैट विच लोकेशन आई वॉन्ट टू इंसर्ट, राइट. सो एट विच लोकेशन आई वॉन्ट टू इंसर्ट, दैट शुड ऑल्सो बी प्रोवाइडेड. एंटर द लोकेशन you want the element to be inserted. ठीक है, suppose in उसका नाम है position, boss. Fine. हम लोग element को डाल दिए, हम लोग position डाल दिए, अभी हम लोग कुछ loop चलाएंगे या फिर कुछ logic चलाएंगे. पहले तो सारा ले लेते हैं हम लोग, array भी ले लिए हम लोग, नम लेंगे, एन डीए है, नम लेंगे, फिर पॉस लेंगे, जो है. अब अभी इस जगह पे क्या लूप चलाएंगे, इस जगह पे यहाँ पे कुछ लूप चलाएंगे, वो क्या चलाएंगे अभी बोलो. हम लोग सारा कर लिए हैं. अच्छा, लास्ट में एलिमेंट को शो भी करना है, ठीक है ना, तो वो भी पहले कर लेते हैं, एलिमेंट को शो भी कर लेते हैं. फिर से जब सारा काम बन जाएगा हम एलिमेंट को शो करवा देंगे, ठीक ना. तो एलिमेंट को शो करवाने के लिए हमें प्रिंटिव स्टेटमेंट ही लगेगा, ठीक है. स्कैनिव स्टेटमेंट, ठीक है. तो हम लोग एलिमेंट को शो भी करवा दिए, एक के बाद एक एलिमेंट्स को लिए, एक के बाद एक एलिमेंट्स को शो करवा दिए. बट इन बिटवीन हियर द वर्क विल बी डन. नाउ व्हाट वर्क विल बी डन, आई हैव डन 80% फॉर यू गाइस. हियर
कैसे लिखेंगे? क्या कर रहे हैं? मैम इंसर्ट करेंगे तो जो लास्ट एलिमेंट है वो तो डिलीट हो जाएगा ना। नहीं, डिलीट कैसे होगा? तुम तो पहले कॉपी कर रहे हो ना एलिमेंट को, एक एक करके शिफ्ट कर रहे हो, तो राइट शिफ्ट दे रहे हो तो एक एक करके। मैम हाँ मैम आप जैसे वहां पर प्रोग्राम में लिखे एंटर द नंबर ऑफ एलिमेंट जो भी लिखे हैं, हाँ? तो उसमें तो हम लोग 5 लिख देंगे। उसके बाद हम लोग जब भी नंबर एंटर करेंगे तो वो तो बीच में आएगा ना, तो हम लोग का नंबर तो इंक्रीज हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 6 हो जाएगा ना। यहाँ पे जो यहाँ पर एंटर द नंबर ऑफ एलिमेंट इन द एरे लिख रहे हैं, तो अगर वहाँ हम लोग 5 डालते हैं और हम लोग कुछ ऐड करते हैं तो 6 नंबर ऑफ 6 हो जाएगा ना। हाँ, तो उसमें प्रॉब्लम क्या है मैम? तो वहाँ पर तो यहाँ पे तो अपडेट होगा, पांच n इक्वल टू n प्लस वन लास्ट में अपडेट होगा, तो लॉजिक के बाद फिर ना तुम यहाँ पे प्रिंट कराओगे। तुम्हारा एक एलिमेंट अगर इंसर्ट करोगे यहाँ पे, लॉजिक डालोगे, डालने के बाद लॉजिक के लास्ट में मेरा तो n इक्वल टू n प्लस वन करना है हमें, उसके बाद हम फिर से प्रिंट कराएंगे। वो क्लियर हो गया अभी? बट ये लॉजिक क्या करे, यहाँ पे क्या लिखे? मैम एरे एरे आई माइनस वन इक्वल टू एरे आई, हम लोग राइट आई एन तक चलेगा, आई एन तक चलेगा लूप में। हम लोग एक चीज देखो, थोड़ा ध्यान दो। देखो हम बोले पहले कि हम इस लोकेशन में, ये मेरा पॉज था, इस लोकेशन में हम एक नया वैल्यू डालेंगे। तो हमने क्या किया, इस लोकेशन से जितना भी और लोकेशन ज्यादा बड़ा था वो हम लोग पहले एक एक करके राइट शिफ्ट दे दिया। यस और नो? हम इस वाले को राइट शिफ्ट दिए, इस वाले को राइट शिफ्ट दिए, इस वाले लोकेशन को राइट शिफ्ट दिए, मैम हम लोग एक टेम्प नाम का कोई वेरिएबल बनाएंगे, उसमें लास्ट वाला वेरिएबल को स्टोर करके करेंगे तो नहीं होगा? वो वेरिएबल्स नहीं लेना है, बस फॉर लूप में थोड़ा मॉडिफिकेशंस करना है। मैम हम लोग पीओएस से लेके एन प्लस वन तक एक लूप चलाएंगे और सबको शिफ्ट करते जाएंगे। हाँ, ये सही बोल रहे हो। थोड़ा सा सही बोले। मैम लास्ट जो वेरिएबल है उसको पहले शिफ्ट करेंगे। हाँ, उसके बाद फिर उससे पहले वाले को। हाँ, राइट। और फिर फिर जो पोजीशन वाले है फिर उसको। मतलब तुम लोग कहाँ से स्टार्ट कर रहे हो? एन माइनस वन से ना, है ना? लास्ट वाला एलिमेंट को शिफ्ट दे रहे हो, मतलब एन माइनस वन से तुम्हारा शिफ्टिंग स्टार्ट हो रहा है, राइट शिफ्ट, इजंट इट? राइट, यू हैव कॉट इट राइट। मतलब तुम्हारा आई इक्वल टू जीरो नहीं है, एन माइनस वन डिक्लेयर होगा और पोजिशन से सारा राइट का शिफ्टिंग दे रहे हो ना। मतलब तुम्हारा जब तक आई ग्रेटर देन और इक्वल टू पॉज था, जो भी तुम पॉज डालो तब तक मेरा शिफ्टिंग होते जा रहा था, इजंट इट? और ध्यान में अगर है तो शिफ्टिंग का लॉजिक क्या है, क्या था? तुम शिफ्ट किए, यहाँ पे बैठा है, फिर इस वाले को देख रहे हो, यहाँ पे शिफ्ट किए, यहाँ पे बैठा है, फिर इस वाले को शिफ्ट दे रहे हो, यहाँ पे लिए, यहाँ पे उसको बैठा है, फिर इस वाले को देख रहे हो, यहाँ पे लिए, यहाँ पे। मतलब तुम एक एक पीछे आ रहे हो ना, आगे जा रहे हो लूप में या पीछे आ रहे हो, यह बताओ। लूप में आगे जा रहे हो या एलिमेंट्स पीछे पीछे की तरफ आ रहे हो?
लास्ट से स्टार्ट करके आगे बढ़ा रहे हैं, लास्ट से स्टार्ट कर रहे हैं पर लास्ट के आगे और नहीं जा रहे, पीछे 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 करके आ रहे, मतलब तुम्हारा आई माइनस माइनस हो, ऐसे लॉजिक बनता है। इसके लिए ट्राई करने हम बोल रहे हैं। वो जो कोशिश कर रही है वो स्टूडेंट, वो लड़की का नाम क्या है, ऐसे बनेगा लॉजिक। तुम क्या थियोरी में पढ़ रहे हो उसको प्रैक्टिकल में कैसे करोगे, ऐसे ऐसे स्टेप बाय स्टेप लॉजिक बनता है। मतलब यहाँ पे मेरा जो फॉर लूप है, अभी तो ये समझ में आया है कि मेरा जो फॉर लूप है, मेरा फॉर लूप चलेगा आई इक्वल टू एन माइनस वन से ये तक, फाइन। इसके भीतर हम लोग क्या कर रहे हैं, आई प्लस वन में आई वाला एलिमेंट को ले रहे हैं, है ना, आई प्लस वन में कौन से वाले को डाल रहे हैं, पिछले वाले में जो था आई को डाल रहे हैं, क्लियर, यही कर रहे हैं, ठीक है। एंड ये होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, लास्ट में जो फर्स्ट लोकेशन है उसमें हम लोग नंबर को घुसा रहे हैं, उसको इंसर्ट कर देंगे। पॉज वाला जो लोकेशन है, पहले तो ये सब लाइंस के थ्रू इसको खाली किए, सारा शिफ्टिंग किए, खाली किए। अब जब मेरा खाली हो गया, मेरे को क्या करना है, पॉज लोकेशन में मेरा नाम को घुसा देना है और मेरा एरे को एक इंक्रीमेंट कर देना है। अब जब हम एरे को प्रिंट करेंगे, मेरा इंक्रीमेंटेड एरे मेरा प्रिंट होगा, है ना, ठीक है। अब ये चला के देखते हैं, सपोज आई एम टॉकिंग अबाउट फाइव एलिमेंट्स, 1 2 3 4 5, एंटर द नंबर टू बी इंसर्टेड 0, एंटर द लोकेशन टू बी एडेड सपोज 3, ठीक है। ये 4 जहां पे है इस जगह पे हम जाते 0 दिखाना, ठीक है ना, आई एम सेंडिंग द लोकेशन एज 3, ओके। ओहो अच्छा एक सेकंड, यहाँ पे एंटर द लोकेशन पॉस पॉस को डिक्लेयर किए, मैम फॉर लूप का बॉडी, हाँ ये तो डिक्रीमेंट करना था, सी 1 2 3 थर्ड लोकेशन में 0 और 4 5 जैसा है, ठीक ना। तो दिस इज द वे हाउ दिस थिंग्स आर डन, ठीक है। अच्छा हम फिर से एक बार रोल कॉल करते हैं, देखो तो कोई किसी को मिस कर रहे है कि नहीं। हिमांशु है, नीरज, प्रांजल, यस मैम, प्रांजल, यस मैम, रानू, यस मैम, सतीश गुप्ता, यस मैम, शफक अंजुम, यस मैम, शिशिर गुप्ता, यस मैम, शुभांशी, यस मैम, तुहिन, यस मैम, पंकज, यस मैम, कोई नाम है जो हम मिस किए हैं, मैम नीरज, मैम नीरज, नीरज ओके, और कोई नहीं है ना जिसको मिस किए हैं, फाइन, ठीक है।
So have you understood the logic behind this particular portion? Why I started from last element n minus 1? Why I took this to be greater or equal to position? Why I did minus minus? And here what I am doing? पहले वाले एलिमेंट को नेक्स्ट वाले में जी जा रहे है ना, तो आई पहले वाले एलिमेंट को नेक्स्ट वाले एलिमेंट पे ले जा रहे हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर का मतलब क्या है? इक्वल टू बी मतलब क्या? बी का वैल्यू ए पे जाएगा, तो इसलिए ना ये उल्टा करके लिखे, ठीक ना। उसके बाद हम लोग पोजिशन में नाम घुसा दे रहे हैं, उसके बाद हम लोग एरे को एक इंक्रीमेंट कर रहे हैं, बस हो गया मेरा। समझ में आया है तो फाइन। So I will stop the class here, okay? Thank you.